क्या बात है जी, फुल तूफानी आवाज है। दंदल पैंदी पता नहीं यार उत्ते ला रहा पतंग। वो है उड़ गई ये वो ठीक है। तो केड़ा छत्ते लगे ने सीधी पतंग नाम उड़ेगी। क्या बात है, की वेदर है यार। कंट्रोल होई नहीं हवा टोटा लगा आ गया है। पेज रिकॉर्ड हो रहा है जी। कप्तान मजे ले रही है। चलो जी पर कंट्रोल है नीचे है प्रेशर। तो निकल गया। क्या बात है मुल्ला, क्या बात है तेरी। वाह बड़ी वाह है, बड़ी वाह है, बड़ी वाह है। वो लगा जो तीसरी पापा ओ गई फिर। क्या बात है दा लाशा